तुम्हारी हेटर्स की फट के हाथ में आ जाएगी। बस ऐसे रिप्लाई दो। फर्स्ट, अगर कोई बोले तेरा तो हर काम फेल हो जाएगा, तो तुम बोलो मेरे फेल होने की प्रार्थना मत कर, अपनी औकात बढ़ाने की कोशिश कर। सेकंड, अगर कोई बोले तेरा ये एटीट्यूड ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा, तो तुम बोलो तुझे देखने में ही टाइम लग रहा है, वरना मेरा ये एटीट्यूड सालों से चल रहा है। थर्ड, अगर कोई बोले तू तो सिर्फ दिखावा करता है, तो तुम कहो तेरी असली औकात देखकर मुझे दिखावा करना ही ज्यादा बेहतर लगता है। फोर्थ, अगर कोई तुम्हारे काम का मजाक उड़ाए, तो कहो जो कुछ नहीं कर सकते वो हंसने का ही काम करते हैं। और हाँ, एक दोस्त समझकर सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में वंदे मातरम लिखना मत